हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं आनंद और आप देख रहे हैं प्लैनेट ब्लू। और आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार वीडियो है क्योंकि मेरे पास कई दिनों से कुछ कमेंट्स आ रहे थे और इंस्टाग्राम पे भी मैसेज आ रहे थे एक ही व्यूअर के, और उनका ये पूछना था कि उनके गिनी पिग्स बोल नहीं रहे हैं और खा रहे हैं, सब कुछ ठीक है, लेकिन कुछ बोल नहीं पा रहे हैं, कुछ आवाज़ नहीं निकाल रहे हैं। और लगभग 3 दिन उनको हो गया था, उन्होंने उनकी आवाज़ नहीं सुनी। तो देखिए, अगर मैं सीधी बात आप लोगों को बताता हूँ कि आपके गिनी पिग आवाज़ नहीं निकाल रहे हैं तो उसके पीछे क्या रीज़न है। देखिए, कभी कभी ऐसा होता है कि अगर हम अकेला गिनी पिग पालते हैं तो भी ऐसा होता है कि गिनी पिग आवाज़ नहीं निकालता है। और अकेला गिनी पिग पालने में अगर आप उसकी प्रॉपर केयर, जैसे कि मान लीजिए उसको खाने पीने को अच्छे से दे रहे हैं, तो वो आवाज़ नहीं निकालेगा। बेसिकली गिनी पिग तभी आवाज़ निकालते हैं जब उनको भूख लगती है या फिर वो किसी चीज़ से डर जाते हैं। और कभी भी आपने देखा होगा कि जब ये एक दूसरे को आवाज़ लगाते हैं तो ही ये एक दूसरे को आवाज़ लगाते समय चिल्लाते हैं, बुलाते हैं। तो आप इन तीनों कंडीशंस में से कोई ना कोई एक कंडीशन आपके साथ होगी, क्योंकि अभी आपसे प्रॉपर बात तो हुई नहीं। आपके कमेंट को देखकर और आपके क्वेरी को देखकर मैंने ये वीडियो बनाई है। तो इन तीनों में से जो भी सिचुएशन हो, बाई चांस आपका गिनी पिग अकेला है तो वो आवाज़ तभी निकालेगा जब उसको भूख लगेगी और जब उसको खाना खाना होगा। बाई चांस आप उसको खाना भी अच्छे से दे रही हैं और वो अकेला है तो वो आवाज़ बहुत रेयर चांस होगा निकालेगा। ऐसी सिचुएशन में गिनी पिग तब आवाज़ निकालते हैं जब आप अपने गिनी पिग को खाना भी दे रहे हैं, वो अकेला है, और आप कहीं बाहर से आते हैं कुछ ऐसी चीज़ लेके जो गिनी पिग को पसंद हो। जैसे कि देखिए, यहाँ पे ये आवाज़ निकाल रहे हैं क्योंकि इस टाइम पे किचन का डोर किसी ने खोला है मेरे, तो इन लोगों को समझ में आ गया है कि लगता है कोई खीरा काट के लाने वाला है, तो इसीलिए ये लोग चिल्ला रहे हैं। तो जब आप कोई ऐसी चीज़ गिनी पिग को देंगे या फिर उसे पता लग जाए कि वो उनकी फेवरेट चीज़ आ रही है तो वो आवाज़ निकाल सकते हैं। तो अकेला गिनी पिग तब आवाज़ निकालेगा जब उसको भूख लगेगी या फिर उसकी कोई फेवरेट चीज़ आने वाली होगी। जैसे कि आप खीरा कट करेंगे तो ये आवाज़ रिकॉर्ड कर लेते हैं कि ये कटिंग की आवाज़ खीरे की है या कैरेट की या फिर किसी भी चीज़ की, जैसे पन्नी खरखराने की, तो ये आवाज़ निकालेंगे। और दूसरा, बाई चांस मान लीजिए आपके पास 2 गिनी पिग हैं और दोनों में से कोई एक खेलते खेलते दूर चला जाता है और फिर उसके बाद एक अकेला पड़ जाता है, तो वो उस दूसरे वाले को बुलाने के लिए आवाज़ निकालेगा। और 2 गिनी पिग्स हैं तो जाहिर सी बात है वो भी खाना खाने के लिए आवाज़ निकालेंगे। या फिर तीसरी जो कंडीशन मैंने बताई थी, इनका कोई फेवरेट खाना, फूड या फिर पन्नी खरखराने की आवाज़, तब ये फिर आवाज़ निकालेंगे। और अगर हम बात कर लेते हैं तीसरे पॉइंट की कि गिनी पिग आवाज़ क्यों नहीं निकालता। देखिए, कभी कभी क्या होता है कि जब गिनी पिग्स बच्चे होते हैं तो बच्चे होने के टाइम पे हम जब उनको उठा के खिलाने लगते हैं, और कई बार आप लोगों ने देखा होगा इनकी वे ऑफ हैंडलिंग बहुत गलत होती है गिनी पिग को पकड़ने की। कई लोग क्या करते हैं कि देखिए, जैसे कि यहाँ मेरे पास ये गिनी पिग्स हैं, तो अब मुझे अगर इन्हें पकड़ना है तो मैं क्या करूँगा कि इनके पहले पीछे के साइड में इन्हें मैं पकड़ूँगा। यानी कि देखिए, ये बैक साइड मैंने ऐसे कवर किया और फिर उसके बाद मैं इनको उठाऊंगा तो ठीक है। लेकिन कई लोग क्या करते हैं कि अगर इन्हें उठाना है या फिर पकड़ना है तो डायरेक्ट इनके गले पे पकड़। तो देखिए, गले पे पकड़ना बहुत नुकसानदायक हो सकता है गिनी पिग को। इससे उनकी बोलने की पावर भी जा सकती है, यानी कि कोई ना कोई ऐसी नस अगर दब गई तो ये बोल भी नहीं पाएंगे। ऐसा नहीं कि आपकी गिनी पिग को कोई नुकसान हो जाए इससे और वो मर जाए या फिर कोई भी बीमारी हो जाए, ऐसा कुछ नहीं है। और दूसरी चीज़, अगर आपका गिनी पिग नहीं भी बोल रहा है तो आपको टेंशन नहीं लेनी है इसमें। आपकी गिनी पिग को कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। कभी कभी ऐसा होता है कि बचपन में गलत पकड़ने की वजह से या फिर गलत कोई फीडिंग की वजह से या फिर कई बार माँ ही इनके गले पे अगर कुछ पैर वैर रख देती है तो ये वर्बल नहीं होते, ये बोल नहीं पाते हैं उतना। फिर तो इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। बाकी ये बिना बोले भी बहुत हेल्दी रहते हैं। हाँ, बस एक प्रॉब्लम ये है कि ये बहुत ज़्यादा फूडी होते हैं, तो इनको खाना खाना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। जो भी इनको इनकी फेवरेट चीज़ें मिलती रहें लगातार, ये खाते रहेंगे, कभी रुकते नहीं हैं। तो इसीलिए ये लोग आवाज़ लगाते हैं। तो अगर आवाज़ नहीं लगा पाएंगे तो शायद ये बता ना पाएँ कि इनका कुछ खाने का मन कर रहा है। बाकी आप लोग इनको दिन में 2 से 3 टाइम फीड करा सकते हैं। अगर आप, जैसे मान लीजिए आपके पास पेयर है और ऐसा वाला केज है जिसमें ऐसी जो छोटी छोटी टोकरियाँ लगी हुई हैं, तो आप इसमें फीड भी डाल के रख सकते हैं। ये लोग नॉर्मली अपना टाइमली खाते रहेंगे जो इनका मन करेगा। और रही बात ग्रास या फिर किसी और चीज़ की, कैरेट या फिर ककम्बर, तो आप लोग ककम्बर, कैरेट और ग्रास, रोटी, दाल चावल जो भी आप लोग देते हैं, खैर दाल चावल ना दें क्योंकि वो स्पाइसी हो सकता है, तो रोटी तक ठीक है। आप लोग दिन में 2 टाइम फीड करा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। बाकी ग्रेन्स आप दीजिए, जैसे कि मैंने यहाँ पे ग्रेन्स डाले हुए, और फिर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।
तो अभी फ़िलहाल आप लोग देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे ये वाली जो गिनी पिग है, ये तो मैंने सेपरेट की हुई है क्योंकि ये प्रेग्नेंट है। और इसके पास देखिए फूड की कोई कमी नहीं है क्योंकि ये प्रेग्नेंट है। तो अगर आपकी गिनी पिग नहीं बोल रही है या फिर नहीं बोल रहा है तो कोई भी डरने वाली बात नहीं है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। गिनी पिग की तबीयत को, उसकी सेहत को लेके कोई भी दिक्कत नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ वो आपको समझ में आ गया होगा। और भी अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप पूछ सकते हैं इंस्टाग्राम पे, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी फ़िलहाल चलते हैं, वीडियो को एंड करते हैं और फिर मिलेंगे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, अपना ध्यान रखिए और अपने पेट्स का ध्यान रखें। बाय बाय। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ उसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।